माइक को करो बाई, आ जाओ मेरे भाई। अब बिना माइक के और पीसी के अब आप अपना वीडियो का बैकग्राउंड नॉइस करना क्या है, यूट्यूब क्रिएट पे चले जाना। यूट्यूब क्रिएट पे चले जाके जो भी आपको वीडियो का नॉइस रिमूव करना है वो आपने जो शूट किया होगा वो शूट कर लेना। और इसके बाद चले जाना यहाँ पे, और जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना और यहाँ पे स्क्रॉल करोगे राइट में तो आपको आ गया ऑडियो क्लीनअप का, तो ऑडियो क्लीन हो जाएगा 100%। दूसरा ऐप, अब दूसरा ऐप की मैं बात कर रहा हूँ, जो इंस्टाग्राम का ऐप है वो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना। एडिट्स पे भी ऐसे चले जाना, जो वीडियो है वो सेलेक्ट कर लेना। और मैं ये वीडियो सेलेक्ट कर लिया। अब आपको इसको मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। इसमें नॉइस है, इसमें बैकग्राउंड नॉइस है, पहले सुन लो। माइक को करो भाई, आ जाओ मेरे भाई। अब बिना माइक के बैकग्राउंड, अब इसको क्या करना है, मेरे को इसका नॉइस रिमूव करना है। तो मैं आपको नॉइस रिमूव करने के लिए आ जाता हूँ। यहाँ पे स्क्रॉल किया, राइट स्क्रॉल करने के बाद ये आ जाएगा आपका वॉइस इनहेंस में जाके आपको इसका बैकग्राउंड नॉइस जो है 100% रिमूव हो गया। तो सिंपल है ना। तो ऐसे वीडियो के लिए मुझे जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना।